तो ये है मेरा क्रैक्स के टॉयज का डब्बा। तो मुझे बचपन से ही क्रैक्स खाने का बहुत शौक था और उसके टॉयज को इकट्ठा करने का और भी ज्यादा। तो इसी से आप अंदाजा लगा सकते हो कि कितने सारे मैंने क्रैक्स खाए। तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों के साथ शेयर करा जाए ये चीज। तो इतने सारे टॉयज में से मेरे कुछ फेवरेट और यूनिक है ये जेट प्लेन, जो कि पता नहीं कितनी मुश्किल से निकलता था, और एक ये सुपर कार जो कि 10 क्रैक्स खाने के बाद एक निकलती थी। फिर ये आते प्लेन और एक ये मिट्टी उठाने वाला ट्रक, लास्ट में एक रिक्शा था जो कि रेयर से भी रेयर था। तो बस फिर मेरे को कंटेंट मिल चुका था और इन सबको पैक करने का टाइम आ गया था। तो आप सब लोग कमेंट में ये बताइए कि क्या आप लोग भी कलेक्शंस करते थे क्रैक्स के टॉयज की या नहीं, और अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।